फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल इंडियन मॉम कॉम। मैं हूं दिव्या शर्मा। आज मैं आपको बताने जा रही हूं एक और चीज़ जो शायद उन पेरेंट्स के लिए बहुत ज़रूरी है जिनके बच्चों को बहुत ज़्यादा हिचकी होती है। कुछ बच्चे बहुत हिचकी करते हैं और ये उनके लिए कोई ज़रूरी नहीं है कि कुछ बहुत छोटे होते हैं, उनको एकदम से पानी नहीं पिलाया जा सकता, कोई और चीज़ उसको नहीं की जा सकती। तो उनके लिए क्या किया जाए? सिर्फ और सिर्फ आपने क्या करना है, जिनके बच्चे बहुत ज़्यादा हिचकी करते हैं, जब हिचकी आ रही हो तब, ये कोई बीमारी नहीं है सबसे फास्ट तो, लेकिन कुछ पेरेंट्स ये सोचते हैं कि उनको हिचकी क्यों आती है, तो उसके लिए क्या करें? आप प्याज ले लें, उसको पील कर लें, छील लें, उसके बाद बच्चे के नाक के पास ले जाइए। वो बच्चा उसको इनहेल करेगा, जैसे ही मतलब इनहेल करता है, सूंघता है, तो हिचकी अपने आप बंद हो जाएगी। ये बहुत आसान सा फॉर्मूला है। एक चीज जरूर देख लें कि ये कोई किसी भी टाइप का ये कोई बीमारी नहीं है। ये बहुत छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी लेकिन देनी बहुत ज़रूरी थी, क्योंकि बहुत पेरेंट्स इस चीज़ के लिए बहुत परेशान भी हो जाते हैं। ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी प्लीज़ अपने कमेंट्स के द्वारा ज़रूर बताइएगा और लोगों को भी शेयर करिएगा, अपने फ्रेंड्स को भी। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरी आने वाली वीडियोज़ की इन्फॉर्मेशन, उसके अपडेट्स भी आपको मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।